तो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं बस ये बोलने आया हूँ गाइस, आप अपने भाई को सपोर्ट कब करोगे। इंस्टाग्राम पे 300 प्लस वीडियो है यार, फॉलोवर है 57। यूट्यूब पे भी इतना वीडियो डाल दिया, कोई सपोर्ट मिल नहीं रहा आप लोग का। यार सपोर्ट करो अपने भाई को। क्या हो गया डॉगी भाई? क्या हो गया तुमको? तो गाइस अपने भाई को सपोर्ट करो। ए, क्या हो गया? तुम निकलो बाहर, निकलो। ऐसे क्यों कर रहे हो तुम? पता नहीं यार इसको क्या हो गया। इसके पैर में शायद कुछ प्रॉब्लम। क्या हुआ? आओ बाहर, आओ आओ बाहर। क्या हुआ रे? हाँ, आओ बाहर, आओ आओ। अरे यार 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 यार, क्या हुआ उसको पता नहीं। ठीक है, ले पानी पी। कुत्ता को क्या हो गया साला, हिल रहा। पता नहीं ऐसे हिल रहा लगता है। हाँ, तो चौंक दिया है क्या उसको? पता नहीं हिल रहा पूरा। तब से पानी लाके दिया, अभी हम सोया हुआ था, हिल रहा। अभी ठीक लग रहा थोड़ा। नीचे से हिल रहा। आप वीडियो बनाते ना हो? देखे आपको इंस्टाग्राम पे। देखे। आपके साथ में तो बड़ा बाल वाला भी रहता है ना? हाँ हाँ हाँ। पता नहीं क्या हुआ, हिल रहा। यहाँ पे दुकान खुला है कि नहीं? बिस्किट। यार अब मैं इससे ज़्यादा क्या मदद करूँ, यहाँ पे कोई जानवर का डॉक्टर भी नहीं है। जानवर का डॉक्टर भी नहीं है, क्या करोगे। अपना स्थिति खुद ही खराब है यार। दिल से तो मदद के लिए बहुत कुछ होता है यार, कि मदद करें, मगर गाइस आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते। अभी कुछ कहाँ लेके जाएंगे उसको? जेब में साला 10 रुपया भी नहीं है। फिलहाल अभी तो थोड़ा ठीक लग रहा, पता नहीं क्या चीज़ का बीमारी है। बहरहाल जल्दी से अच्छा हो जाए, ऊपर वाला है ना, सबका ख्याल रखने के लिए। दुकान सब भी बंद है, मैं तो थोड़ा बिस्किट वगैरह ला करके देता, खा लेता। अच्छा खुल जाएगा तो बिस्किट वगैरह दे दूँगा। तो गाइस सपोर्ट करो अपने भाई को यार।